ब्लॉक मरावरा सभागार कक्ष में कोरोना वायरस के संक्रमण से बचाव और जागरूकता उप जिलाधिकारी कृष्ण कुमार सिंह की अध्यक्षता में संगोष्ठी का आयोजन किया गया। चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर विशाल पाठक ने बताया कि कोरोना वायरस के संक्रमण से बुखार, खांसी व सांस लेने में तकलीफ होती है और कहा कि कोरोना वायरस कई वायरस विषाणु प्रकारों का एक समूह है। स्तनधारियों और पक्षियों में इस रोग के कारक मौजूद हैं। मानव में यह श्वसन तंत्र संक्रमण के कारण होता है, जो अधिकांश रूप से जानलेवा होता है। कहा कि लैटिन भाषा में कोरोना का अर्थ मुकुट होता है और इस वायरस के कणों के आसपास उभरे हुए कांटे जैसे ढांचों से इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी में मुकुट जैसा आकार दिखाई देता है। चीन से बाहर 25 देशों में कोरोना वायरस की पुष्टि हुई है। वायरस का संक्रमण चीन के वुहान शहर से भारत तक आ पहुंचा है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार बुखार, खांसी व सांस लेने में तकलीफ इसके लक्षण हैं। अब तक इस वायरस को रोकने वाली कोई वैक्सीन नहीं बनी है। वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है और ठंड या फ्लू जैसे लक्षणों वाले किसी भी व्यक्ति के साथ कम से कम 1 मीटर दूरी रखें। कोरोना वायरस को लेकर लोगों का सचेत होना बहुत जरूरी है। भारत में अभी तक ज्यादा केस नहीं है, लेकिन यह बीमारी बहुत तेजी से फैल रही है। इटली और ईरान की स्थिति देखकर डर लगने लगा है। लोगों को बहुत छोटी छोटी चीजों पर ध्यान देना चाहिए। WHO का कहना है कि हाथ बार बार धोना चाहिए। जिन लोगों को कोरोना वायरस हुआ है उन्हें चेहरे पर मास्क पहनना चाहिए। अगर कोई खांस या छींक रहा है उसे मास्क पहनना जरूरी है। मास्क को इस्तेमाल करने से पहले अपने हाथों को अच्छे से धो लें। इस मौके पर ब्लॉक प्रमुख चंद्रदीप रावत, खंड विकास अधिकारी मरावरा सुनील कुमार, तहसीलदार मरावरा सौरभ कुमार पांडेय, थाना प्रभारी देवेंद्र सिंह, ग्राम विकास अधिकारी, ग्राम प्रधान, रोजगार सेवक आदि मौजूद रहे। ड्राई कफ मतलब सूखी खांसी और सांस लेने में दिक्कत, ब्रीदिंग डिफिकल्टी होगी उसको, मतलब सांस लेने में उसको घबराहट सी होगी, खांसी आएगी, सूखी खांसी और हाई ग्रेड फीवर। इसके साथ जुकाम भी हो सकता है, रनिंग नोज भी हो सकती है, वो उसका कॉमन नहीं है। लेकिन तीन इसके मेन सिम्टम्स यही है: हाई ग्रेड फीवर, 101 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर, सूखी खांसी और सांस लेने में दिक्कत। ये इसके सिम्टम्स हैं। जिस किसी को भी इस टाइप के सिम्टम्स हैं, ठीक है, उसको आप बोलें, आप उससे एक तो दूर रहें। पहली बात, उससे दूर रहें आप। उसको थोड़ा ड्राई कफ मतलब सूखी खांसी और सांस लेने में दिक्कत, ब्रीदिंग डिफिकल्टी होगी उसको, मतलब सांस लेने में उसको घबराहट सी होगी, खांसी आएगी, सूखी खांसी और हाई ग्रेड फीवर। इसके साथ जुकाम भी हो सकता है, रनिंग नोज भी हो सकती है, वो उसका कॉमन नहीं है। लेकिन तीन इसके मेन सिम्टम्स यही है: हाई ग्रेड फीवर, 101 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर, सूखी खांसी और सांस लेने में दिक्कत। ये इसके सिम्टम्स हैं। जिस किसी को भी इस टाइप के सिम्टम्स हैं, ठीक है, उसको आप बोलें, आप उससे एक तो दूर रहें। पहली बात, उससे दूर रहें आप। उसको थोड़ा